भाई आज का वेदर कुछ ऐसा है कि बारिश लगी हुई है। आज आप लोगों को बताऊंगा कि यहाँ पे जो छोटे मोटे काम होते हैं वो हम कैसे खुद करते हैं। फॉर एग्जांपल आज मैं करने वाला हूँ गाड़ी की फ़िल्टर चेंज। तो भाई मैं आ गया हूँ कैनेडियन टायर। तो ये है कैनेडियन टायर। तो अब मैं गाड़ी का फ़िल्टर निकालूंगा। गाड़ी है मेरी सिविक स्पोर्ट 2025। तो ये है इंजन फ़िल्टर। गंदा हो गया हुआ फ़िल्टर काफ़ी ये भी। तो साथ में मैं निकालूंगा अभी एसी फ़िल्टर। इसके लिए ग्लो बॉक्स खोल के तो इसके पीछे है एसी फ़िल्टर। तो ये फॉग फंस गए हुए थे इसमें तो सही से खुल नहीं रहा था, तो मैंने निकाल दिया। अब ये दूसरा भी निकाल दूंगा। और यहाँ पे है ये एसी फ़िल्टर, ये ओपन करके तो ये रहा फ़िल्टर। ओ भाई ये तो बहुत ज़्यादा गंदा हुआ है। तो अब मैं आ गया हूँ अंदर कैनेडियन टायर में। तो अब मैं जाऊँगा ऑटोमोबाइल सेक्शन में और नए फ़िल्टर लेके आऊँगा। और मैं फ़िल्टर लेके आ गया हूँ बाहर। तो दोनों फ़िल्टर मुझे पड़े हैं $51 के विद टैक्सीज। तो मैं अब इसको कपड़े से मैंने साफ़ कर लिया अच्छे से। तो अब मैं इसको इंसर्ट कर रहा हूँ यहाँ पे। ये कर दिया इंसर्ट मैंने, और ये कर दिया मैंने लॉक। और सेम विद द एसी फ़िल्टर, कैबिन फ़िल्टर जिसको कहते हैं हम। और ये हम देखेंगे कि ऊपर वाली साइड कौन सी होती है वहाँ पे, और हम इसको कर देंगे वापस फिर से लॉक। ये अप साइड अप रख के, और ये ग्लो बॉक्स कर दिया लॉक। और ये